दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गाइस अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हो तो गाइस आपको फानी साउंड इफेक्ट का ज़रूरत है। तो गाइस आप कहाँ से डाउनलोड करोगे? तो गाइस उल्टा सीधा कहीं से भी डाउनलोड करोगे तो गाइस आपको बाद में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। तो गाइस इसलिए सही जगह से आपको डाउनलोड करना है कि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक। तो गाइस फानी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए गाइस आपको अपनी मोबाइल में क्रोम ऐप को ओपन करना है। तो गाइस आप किसी भी गूगल ऐप को ओपन कर सकते हो। तो मैं क्रोम ऐप को ओपन किया हो, उसके बाद गाइस आपको यहाँ सर्च करना है MIXKIT। उसके बाद गाइस आप यहाँ देख सकते हो, मैंने पहले भी सर्च किया था और डाउनलोड किया था। उसके बाद गाइस आप यहाँ देख सकते हो ये MIXKIT। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो फनी साउंड इफेक्ट। तो गाइस इस वेबसाइट पर आप वो इतना लिख के आपको सर्च करना है। ठीक है। करने बाद गाइस आप यहाँ देख सकते हो दो वेबसाइट आ चुका है हमारा सामने। डाउनलोड फ्री फानी साउंड इफेक्ट। उसके बाद नीचे भी एक वेबसाइट और देख सकते हो, डाउनलोड फ्री फानी और फ्री वॉइस साउंड इफेक्ट। तो गाइस आप दोनों वेबसाइट को यूज़ कर सकते हो। ठीक है। तो मैं दूसरा वाला यूज़ करता हूँ। तो गाइस यहाँ आप देख सकते हो, ऐसे तो यहाँ जो फास्ट में आ चुका है ये सब फ्री है। ठीक है। और गैस मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, ये सब पेड़ है। ठीक है। इसको अगर आप डाउनलोड करोगे तो गैस आपके साथ कोई प्रॉब्लम हो सकता है कॉपीराइट का। ठीक है। तो गैस ये जो फ्री है, ये जो आप कलर देखो, पहले ये कलर देखो, थोड़ा सा ग्रीन है और ये देख सकते हो येलो का जैसा ही है। ठीक है, मतलब वाइट का जैसा कलर है। तो गैस आपको कलर देख के आपको डाउनलोड करना है। तो मैं पहले गैस आपको क्या करना है, गैस आपको ऐसे इस ऑप्शन पर क्लिक करके गैस आप इस ऑडियो मतलब वॉइस को ऑडियो को सुन सकते हो। ठीक है। तो मैं प्ले कर तो गैस दूसरा प्ले करता हूँ। Automated defense grid activated। तो गैस ऐसे आप प्ले करके पहले सुन के उसके बाद गैस आपको यहाँ ऑप्शन मिलता है, आप देख सकते हैं यहाँ ऑप्शन मिलता है डाउनलोड का। ठीक है। इस पर आपको ऐसे, तो गैस मैं एक सही देखकर डाउनलोड कर लेता हूँ। तो गैस ये मुझे डाउनलोड करना है। तो गैस आपको क्या करना है, गैस आपको इस पेंसिल का आइकन पर क्लिक कर देना है। ठीक है। उसके बाद गैस आप यहाँ देख सकते हो गेट अनलिमिटेड डाउनलोड, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो गैस फिर से दूसरा वेबसाइट पर ले जाएगा, लेकिन आपको जाना नहीं, आपको बैक करना है। और यहाँ गैस आप देख सकते हो, यहाँ गैस आप देख सकते हो डाउनलोड का नोटिफिकेशन आ चुका है, मतलब डाउनलोड हो चुका है। तो गैस आपको बैक करना है, फिर से आपको दूसरा साउंड जो भी पसंद है उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। तो गैस इस तरह से आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो गैस।